हेलो फ्रेंड्स, एमती तो सीजन खराब है सब सीजन चेंज होची समस्त सर्दी काश जो काम घरे घरे सब पेसेंट भरी जाती एवं मत भी फ्रेंड्स एमती सर्दी और काश लगातार 2-3 दिन रहीगला तो समय टिके एपट सेपट हो कहली हाँ एमती छाड़ीज बोली आनी तो फ्रेंड्स आज आसतु देखिए मु कौन नुस्खा ये घरेलू नुस्खा आमर प्रयोग करे तो ये फ्रेंड्स जिते सर्दी काश कफ जिते थिले भी एटा सब पूरा सफा हो तो फ्रेंड्स आसतु ट्रायल कर देखिए ये मुझे 20टी गोलमरीच 10टी लवंग आउ 1.5 इंचर खंडे शुंठी नहीं ताकू बा शुंठी जदि नथिबा आपण कंचा अदा भी दे पारंती फ्रेंड्स ताकू भल भाव धोईकी चोपा छड़ेकी छेचिकी नहीं जिवे ताकू एठी मिसई देबे नाले जदि शुंठी थिबो ताकू पाउडर कर नेबे ताकू एबे गोटे बाउल को बाहर कर दबा बाउल को बाहर करला परे एबे ताकू आमे एथरे जो हलदी फ्रेंड्स यदि कंचा हलदी थिबो एमती भल आ जदि कंचा हलदी नथिबो हेले आपणकर सुखिला जो खंड हलदी ताकू यूज करके आपण सेही हलदी गुंड गोटे चामच दे देबे गोटे बा 1.5 चामच दे देबे आ जेतिकी क्वांटिटी आपणकर केते जनक पई बनाउछंती सेटा भी मैटर करे तो सेटा जदि जनक पई बनाउछंती हेले कम कम क्वांटिटी आधा आधा चामच सब थर देबे जदि अधिका लोक मु 3 जन पई बनैछि तो फ्रेंड्स सेति पई मु एठी सब 3-3 चामच कर नहीं जाइए पाउडर मोर 3 चामच हो जाइए हल्दी भी 3 चामच हो जाइए तो ये फ्रेंड्स देखो आम सब सब जो पाउडर आ हल्दी सब बाउल रखीदेली एवं सन्धा लुण हो आपणकर बिट लुण हो एथरू गोटे चामचर 4 भागरू भागे देदेवे तापर ये नहीं जा महू महू ये फ्रेंड्स भल ब्रांडर गोटे ने मुझे पतंजलि नहीं पतंजलि नहीं ताकू ये धीरे धीरे आम गोटे गोटे चामच दे ये मिसेवा जमीती कि भल भाव में मिसी जाए तो फ्रेंड्स एमती महू आमर सर्दी जुकाम को आउ ज्वर हवा को दिएनि आपण मैंने समस्ते जानते तापर आमर जो कला लुण अच्छी शुंठी अच्छी आपणकर गोलमरीच आ लवंग ये सब आमर जो फुसफुस जमी कफ को सफा कर दे था तो ये ताकू फ्रेंड्स देखो एमती धीरे धीरे करी आपण मिसेबे एकाथर डालदेले ता पानी हो एमती करी आपण मिसई नेबे मिसई नेला परे फ्रेंड्स आपण जिते खाई पी सारे तापर आपण गला पाखकू आधा चामच पकई नेबे पकई नहीं पाटी बंद करी रखिबे ता ऊपर ठंडा पानी किंबा ता पूर्व ठंडा पानी भी पीबे जदि तंटी सुखुथिबो हेले टिके उषुम पानी प्रथम पी नेबे तापर एटी तंटी पाखरे रखी पाटी बंद करी रखिबे एपरि धीरे धीरे तले से मेल्ट हेई आपन गलार इन्फेक्शन दूर करदेव तापर कफ को छड़े नब आ जदि गरम पानी बा ठंडा पानी ता ऊपर पीदेले हेले से पूरा डायरेक्ट चली जीव पेट भीतर को एते काम दबनी तो एमती आपन धीरे धीरे ताको पाटी रे रखी चुसी चुसी करी तार जो रसटा हिंदी धीरे धीरे आपे आपे गले बहुत जल्दी आपण यार बेनिफिट पाइबे और आपण कफ काश ज्वर रक्षा पाई ने बहुत जल्दी तो फ्रेंड्स देखो यही प्रयोग बेसी पतला बा मोटा न करी आपण एमती आकार करे आउ चाहिए आपण स्टोर करी छोट काच शीशी भी रखिपारे तो फ्रेंड्स देखो केते सुंदर हो गला आमर ये एबे मु एमती करी आमर पुआ झील समस्त हो तो फ्रेंड्स मुझे देखो थरक एतिक मात्र ने सान चामच आधा चामच एमती 3 थर कर लगातार खाइले सकाळे संध्यारे दीपर एमती 3 थर कर खाई ने हेल्ला आपणकर तापर दिन को सर्दी काशी कफ सब गाँव हो रही फ्रेंड्स गोटे आज टिप्स केमती लगला पुणी देखा गोटे नुआ भिडियो।